हेलो गाइस, कैसे हो? सो वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग का न्यू चैनल। सो गाइस, उसी के साथ ही आज का ब्लॉग है कि आज मैंने कीबोर्ड मंगाया था। सो गाइस, वो अभी आ चुका है। सो गाइस, अब हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग के बाद हम आपको बताएंगे कि अच्छा है या कैसा है, इसकी क्वालिटी कैसी है कैसे नहीं। ओके गाइस, चलो देखते हैं, निकालते हैं। गाइस, इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। देखो, जो डब्बे में आया था। सो गाइस, अभी इसको निकालते हैं। हाँ जी, ये भी उनका कीबोर्ड है। सो गाइस, अब हम इसको बाहर निकालते हैं। ब्लैक कलर में है। सो गाइस, बहुत अच्छा है। जी, हम लगाएंगे अभी हम कंप्यूटर के साथ। हम लगाएंगे इसको कंप्यूटर के साथ। सो गाइस, हमने हमने कंप्यूटर के ऊपर चेक करके लगा दिया है। सो गाइस, ये कंप्यूटर ऑन हो चुका है। अभी हम ये ग्रीन कलर की लाइट भी दिख रही है। सो गाइस, चालू हो चुका है। आज का ब्लॉग भी खत्म होता है और साथ में मेरा चैनल सब्सक्राइब करना और सबसे ज़्यादा शेयर करना। बाय बाय।